दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे टॉप डीसी टैबलेट के बारे में। दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं, टॉप डीसी टैबलेट ड्राई कफ यानी सूखी खांसी को कम करती है, कॉमन कोल्ड को ठीक करती है, गले में हो रहे इरिटेशन को कम करती है। अगर किसी को फीवर के साथ खांसी है तो वो इस टैबलेट को खा सकते हैं, पर दोस्तों ये टैबलेट स्पेशली ड्राई कफ के लिए बनाई गई है। दोस्तों आप इस टैबलेट को एक दिन में 3 बार यानी एक टैबलेट सुबह, एक दोपहर और एक शाम को खा सकते हैं। विश्वास से ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।